आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले जैब्रोनिक्स की तरफ से आया हुआ गेमिंग कीबोर्ड एंड माउस। इसका प्राइस का बात करें तो एक अंडर 1000 के अंदर आ जाता है। इसका 1000 में एक गेमिंग कीबोर्ड लेना सही है या नहीं, किस प्रकार का एक गेमिंग कीबोर्ड है, गेमिंग लुक देता है या नहीं, लाइटिंग इफेक्ट है या बटन सेटिस्फाई है या नहीं, सब कुछ डिटेल्स हम इस वीडियो में दिखाएंगे। 1000 के बजट में एक गेमिंग कीबोर्ड लेना सही होगा या नहीं, वीडियो में बने रहना, ऑल डिटेल्स हम आपको देने वाले हैं। चलो पहले अनबॉक्सिंग कर आपको लुक वगैरह दिखाते हैं, ज्यादा लेट नहीं करते हुए। और बॉक्स में कुछ लिखा हुआ है, बॉक्स में का इंटरफेस आप देख सकते हो। इस तरह से ही कीबोर्ड है और माउस भी इस तरह से, जो दिखने में बहुत ही गेमिंग लुक अट्रैक्ट देता है। DPI का बात करें तो अप टू 3600 का DPI है, जो बहुत ही फास्ट होता है। गोल्ड पैटर्न केबल है, उस मोटाई भी 1.8 mm मोटाई है, जो बहुत ही बढ़िया मोटाई होता है। जैब्रोनिक्स की तरफ से आया हुआ है, हमने फ्लिपकार्ट से लिया था। ऑलरेडी ओपन बॉक्स डिलीवरी होने के कारण ऑलरेडी हम इसको ओपन कर चुके हैं। ये हो गया मेन कीबोर्ड का बात करें तो व्हाइट कलर का आया है, को निकाल कर आपको दिखाते हैं। वायर का बात करें तो वायर भी बहुत ही लंबा है, कोई दिक्कत नहीं है। आप देख सकते हो ये डबल कर भी इतना लंबा है, डबल करने के बाद भी इतना लंबा है, जो आपका मॉनिटर पर एंड PC पर, कैबिनेट पर बहुत ही बढ़िया से अटैच हो जाएगा। आप देख सकते हो कीबोर्ड का बटन वगैरह बहुत ही शानदार क्वालिटी का, एंड जो टिपने का जो साउंड है वो भी आप सुन सकते हो, बहुत ही बढ़िया है। बहुत ही उभर कर बटन दिया हुआ है और एक्स्ट्रा बटन भी ऐड किया हुआ है, बहुत सारा एक्स्ट्रा बटन। मेन कीबोर्ड आ जाता है बॉक्स में, उसके बाद आ जाता है एक प्यारा सा व्हाइट एंड स्टील कलर का माउस, जो बहुत ही बढ़िया गेमिंग कीबोर्ड, बहुत ही बढ़िया DPI बटन के साथ। यहाँ पर DPI बटन एंड बैक एंड पुश बटन, बहुत क्वालिटी फुल जैब्रोनिक्स की तरफ से आया हुआ माउस, गेमिंग माउस, वायर वाला, ये वायरलेस नहीं वायर वाला है, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का है। और कीबोर्ड तो हमने आपको दिखाया है, कीबोर्ड भी बहुत ही बढ़िया है। हम बॉक्स को रखते हैं साइड में और इस बार इसको हम करेंगे हमारे अटैच विद हमारे टीवी। हम हमारा कीबोर्ड को हमारे टीवी के साथ कनेक्ट कर चुके हैं, जो बहुत ही लाइटिंग इफेक्ट आप देख सकते हो, बहुत ही बढ़िया सा जो गेमिंग लुक दे रहा है। लाइटिंग इफेक्ट चेंज करने के लिए कुछ आपको इस प्रकार आपको दाबना है, जो अपने आप मोशन में लाइट जलेगा, ऑन एंड ऑफ, जो दिखने में और भी बहुत ही बढ़िया लगता है और गेमिंग लुक भी बहुत ही बढ़िया। आप देख सकते हो ये वाला पोर्शन बहुत ही बढ़िया सा दिया हुआ है, जो डिजाइन आप देख सकते हो। एक Asus का लोगो जो होता है ना गेमिंग का, उस प्रकार का Asus ROG मोबाइल का जो गेमिंग को बिल्ड करता है, जो इस प्रकार का लगता है। बटन के बारे में बात करें तो आप बटन वगैरह देख सकते हो, बटन बहुत ही बढ़िया सा आता है। रोशनी और भी बहुत ही बढ़िया चमकता हुआ, जो दिखने में बहुत ही बढ़िया लग रहा है। व्हाइट एंड गेमिंग लाइटिंग इफेक्ट, अट्रैक्टिव लुक, जो बहुत ही बढ़िया सेटिस्फाई। इस कीबोर्ड में अगर हम गेम खेलकर दिखाएंगे, जो दिखने में बहुत ही मजा आएगा और एक कीबोर्ड में लिखने में भी बहुत ही मजा आएगा, क्योंकि यहाँ पर स्पेस दिया हुआ है कुछ इस प्रकार। ज्यादातर कीबोर्ड में ये वाला पोर्शन नहीं रहता है, इसमें बहुत ही बढ़िया से लुक बनाया हुआ है। ये जैब्रोनिक्स का कीबोर्ड है। अगर आपको इसका लिंक चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक और बाय लिंक आपको मिल जाएगा, जो आप ले सकते हो। इस बटन के एक्स्ट्रा फंक्शन क्या है हम आपको दिखाते हैं। एक्स्ट्रा फंक्शन का बात करते हैं, यहाँ पर बहुत सारा बटन दिया हुआ है। होम बटन, एक्स्ट्रा पेज, क्रोम चलाते हुए आप और एक पेज ऐड करना चाहते हो तो इस बटन से ऐड हो जाता है। होम बटन में प्रेस हो जाता है, म्यूट हो जाता है, जीमेल पर चले जाता है, वॉल्यूम पुश हो जाता है, माइनस हो जाता है, अप डाउन सब कुछ आप यहाँ से आप देख सकते हो। वॉल्यूम प्लस हो रहा है। इस बार हम माउस के बारे में बात करते हैं। माउस दिखने में और भी एक्रेटिव लुक दे रहा है, जो लाइटिंग इफेक्ट के साथ और भी मस्त लग रहा है, और सिल्वर कलर एंड व्हाइट कलर के कॉम्बिनेशन में, जो बहुत ही बढ़िया लग रहा है। हाथों में धरने में भी बहुत ही मजा आ रहा है, बहुत ही बढ़िया से वर्क करता हुआ सेटिस्फाइंग वर्क, जो कीबोर्ड भी दाबने में मजा बहुत ही आ रहा है। दोस्तों ये कीबोर्ड बहुत ही बेहतरीन है इस प्राइस पॉइंट में, जो बहुत ही मजा देता है कीबोर्ड। और आप एक कीबोर्ड ले सकते हो जो बहुत ही शानदार दिखता है, गेमिंग कीबोर्ड। तो इसको हम कंप्यूटर के साथ कनेक्ट करके गेम खेलकर दिखाएंगे। चलो ज्यादा लेट नहीं करते, वो भी हम आपको दिखाते हैं। कीबोर्ड का बैक साइड, आपको कीबोर्ड का लुक एंड डिजाइन दिखा चुके हैं। इस बार हम आपको दिखाएंगे इसमें गेम खेलकर किस प्रकार परफॉर्मेंस मिलता है, रिस्पॉन्स किस प्रकार है। हम पर कार रेसिंग गेम खेलेंगे इससे, इस कीबोर्ड और माउस से। गेमिंग लोडिंग मोड पर चला गया, देखते हैं गेम प्ले किस प्रकार होता है। साउंड भी बहुत ही हाई फाई है।
मोबाइल टूट गया बेटा बे ভিডিও দিবি না আমার কাবা সাউন্ড मिली सीन কে কে তুই কে হোয়াট ইজ দিস কে আমি যেতে পারছি না তো এটা দেওয়া মানে যাই বাবা ওইটাতে ওইটা এটা দেখ ওটা দেখ आवाज लगे ने तेरा सुनने का आवाज ওটা এটা দিয়ে क्या बात ले ले ला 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 कैमरामैन चेंज हो गया है पूरी सब तोड़ दिया बहुत है भाई तेरे अब लड़ा पे अब डम डम के लेकर एकदम करना है कोई नहीं वही वही नाम भूले शेष लागा दिखा दो ओ नो नो जो ना जैसे लागा दे लग गया है अरे खजाना चल रहा है आसपास नहीं हो रहा है वाह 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 जा फोन कर से जा घर जा चलो टुलू टुलू के फोन कर देखी जानो जानो तो कौन तो गेलो टुलू स्पीकिंग चालू ओ नो इमरान लंबा আছে टुलू लेवल 2 अब जे सीखा ले सीखाई सा नहीं पर कूद के खाया होता ओ कूदते होता अच्छा तो मिल गई मुर्गी दौड़ जाएगी बा ये जोर से दौड़ गावा में बेसी बोले धर इनका केला ठीक है नो आम है आम चलो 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 तो नो नो What happened? Manju ka man jawab niya mo. हेलो ओहो What happened Batija? Manju na mo wanti si Bibli boy. ओ लेवल 3 अब लेवल 1 में दौड़ Eka baka niya. Iskan साथ रही का भविष्य तो अंधकार है देगा. आज करते हैं और ये क्या करें काम नहीं करने मेरा साथ कभी तक बाबू चटाई. उसका आपके तेज है देख तो रिया ने चमक के जब भी इनका हम क्लिक कर रहे हैं उसने तो चक्कर में रहे नहीं. ट्राई करे अभी मैं जाते ना बा. आवाज के जीवन ओहो. कामात केला सोसो वीडियो कंप्लीट कंप्लीट गेमिंग कीबोर्ड के बारे में बोले तो कीबोर्ड बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही बढ़िया से गेम प्ले हो चुका है, बहुत ही बढ़िया मस्त क्वालिटी का कीबोर्ड है। चलो गेम प्ले खत्म करते हैं यहाँ से।